हेलो मिस्टर नाजिम जी, आपके किसी खास दोस्त का फ़ोन आ रहा है जी, कृपया फ़ोन उठा लीजिए ना। मिस्टर नाजिम साहब प्लीज़ पिकअप द कॉल। आपके किसी चाहने वाले ने आपको दिल से याद किया है नाजिम जी, कृपया करके 1 मिनट समय निकाल कर बात कर लीजिए ना। नाजिम बाबू प्लीज़ पिकअप द कॉल। आपका फ़ोन बहुत ही देर से बज रहा है नाजिम जी, कृपया करके 1 मिनट समय निकाल कर बात कर लीजिए ना प्लीज़।